उसे लगता है कि मैं उससे हमेशा लड़ती रहती हूँ, पर वो ये क्यों नहीं समझता है कि मैं उसके लिए ही तो उससे लड़ती हूँ। सारा दिन तो यूं ही बीत जाता है। रात में बस उसका वक्त चाहती हूँ। दूसरों से वो खुशी खुशी घंटों बात कर लेता है, पर ना जाने क्यों मेरे टाइम पे कभी नींद आ जाती है तो कभी जनाब थक जाते हैं और फिर कहते हैं तुम तो हमेशा शिकायत करती हो। पर कोई उसे ये समझाए उसके अलावा मेरा है ही कौन। लगाव है इसीलिए शिकायत है, वरना वो कौन और मैं कौन